क्या आप जानते हैं कि कुत्ते के बच्चे जन्म के समय अंधे और बहरे होते हैं, लेकिन ये अपनी सूंघने की क्षमता से अपनी माता को आसानी से ढूंढ लेते हैं। कुत्तों का विकास भेड़ियों से माना जाता है क्योंकि इनका लगभग 99% डीएनए भेड़ियों से ही मिलता है। कुत्तों का जीवन उनके आकार पर भी निर्भर करता है। देखा गया है कि छोटी नस्ल के कुत्ते लंबे समय तक जीते हैं। पूरी दुनिया में कुत्तों की संख्या लगभग 400 से 500 मिलियन के करीब है। कुत्ते के 42 दांत होते हैं, जबकि जन्म के समय कुत्ते के बच्चे के